नमस्कार अनार में हम मेजर प्रॉब्लम की बात करें तो है नेमेटोड जिस प्लॉट में भी नेमेटोड का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है उसी प्लॉट में विल्ट आने का चांसेस भी ज़्यादा रहता है तो अनार में हम बात करें कि जो नेमेटोड है वो दो टाइप के होते हैं एक तो रूट नोट नेमेटोड आते हैं और रेनीफॉर्म नेमेटोड आते हैं रूट नोट नेमेटोड क्या करते हैं तो जो हमारी अनार की रूट होती है वहाँ की रूट में जाके अंडे देते हैं और रेनीफॉम नेमेटोट में क्या है वो रूट में वॉल करते हैं वो होल करने के बाद क्या प्रॉब्लम आता है एक तो रूट है पूरी तरह से खुराक नहीं ले सकती है और दूसरा ये होता है कि हमारे प्लॉट में जो कोई फंगस हो कोई बैक्टीरिया हो तो वो रूट में से अंदर जाती है इसलिए जो दोनों टाइप के नेमेटोट्स है हमें क्या क्या प्रॉब्लम आता है एक तो हमारी जो प्लांट की पत्तियां है वो पूरी पीली पड़ जाती है और उसके हिसाब से जो प्लांट है हमारा नेमेटोड के हिसाब से वो सही तरीके से वृद्धि नहीं कर पाता है उससे क्या होता है तो हमारा जो फ्लावर है वो सेट नहीं होता है फ्लावर जो सेट हो जाता है तो हमारा जो फ्रूट है उसकी साइज़ डेवलपमेंट नहीं होती ये तरह तरह के प्रॉब्लम बहुत हमें दिखाई देते और बात करें तो किस टाइप के सोल है या किस तरह के जो वेदर होता है हमारा जो उसमें आने का चांसेस रहता तो ज़्यादातर बात करें तो सैंडी सोल का जो है उसमें दूसरी सोल के सापेक्ष में ज़्यादा आने का चांसेस रहता है वो और गर्म और शुष्क वातावरण हो उसमें भी जो है नेमेटोड ज़्यादा अटैक करता है इसी तरह की जानकारी के लिए हमारी चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें आभार